रायगड महाराष्ट्रासह विदेशातील ताज्या बातम्या पाहण्यासाठी मॅक्स इंडिया लाईव्ह चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबायला विसरू नका सोळा सतरा लोकांचे मृत्यू पाच डझनहून अधिक लोक जखमी आणि असं बोगस स्ट्रक्चर सर्टिफिकेट दिलं हे जो होल्डिंग पडलाय त्यात फक्त दोन फूट पण प्लिंत नाही आहे दुसरी गोष्ट मी काल माननीय मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांच्याशी विशेष चर्चा केली आहे देवेंद्र फडणवीस कडे मी मागणी केली आहे

या तपाचा दरमियान तुट्टी पवे खूब मोट कटकार एक होल्डिंग, एक से वीस फूट मतलब साठ से चालीस फूट एक होडिंग महीन चाड़ है पन्ना लाख

इनकम टैक्स विभाग ने करावा या मनी लॉन्ड्रिंग की दी जालेला है तथा ईडी ने करावा अति तकरार में आज आयकर विभाग ईडी कॉन्ट्रैक्ट भावेत भिंड को दे दिया कुल मिलाकर ये जो चार होल्डिंग की साइट है 40 स्क्वायर फीट का एक होल्डिंग बनाने की परमिशन थी लेकिन उसके बदले में एक सौ तो चालीस स्क्वेयर फीट बाई एक सौ तो बीस स्क्वेयर फीट के होल्डिंग बनाए गए उसका जो स्ट्रक्चर था वो चालीस स्क्वेयर फीट का था स्ट्रक्चरल इंजीनियर ने इसको बोगस सर्टिफिकेट दिया है इसमें एक होल्डिंग की महीने की जो रेवेन्यू रेंट है वो पचास लाख है कुल मिलाकर यहां पर ऐसी चार साइट हर हरेक साइट का महीने का दो करोड़ रुपया इनकम है कुल मिलाकर सौ करोड़ रुपया होल्डिंग के द्वारा भिंडे की कंपनी को मिलता है पेट्रोल पंप को पच्चीस एक तो पच्चीस करोड़ के रेवेन्यू के सामने महाराष्ट्र सरकार को एक पैसा नहीं मिलता महाराष्ट्र पुलिस को एक दमड़ी नहीं मिलती पुलिस कल्याण निधि में सिर्फ सवा दो करोड़ रुपए दिए जाते हैं सौ करोड़ का घोटाला है इसकी जांच आयकर विभाग ईडी और महाराष्ट्र मंत्रालय ने करनी चाहिए ऐसी मान मैंने देवेंद्र की है जब तक यह जांच समाप्त नहीं होती है इस सब जो वर्क ऑर्डर निकाले टेंडर प्रोसेस किया उस समय के रेलवे पुलिस कमिश्नर जो महाराष्ट्र सरकार का हिस्सा है कई सर खालिद को छुट्टी पे भेजा जाए उस समय पर रेलवे पुलिस कार्यालय में जो संबंधित अधिकारी थे उनके ऊपर भी छुट्टी पे भेजा जाए और ये जांच जल्द से जल्द पूरी हो ऐसी मेरी मांग है